नमस्ते, मैं प्रियंका कुमारी। मैं एक नेचुरल थेरेपिस्ट हूँ। आज मैं आप लोग के पास फीवर और कफ के बारे में बताने जा रही हूँ। मेरे पास 2 क्लॉथ पिन है और 2 रबड़ है। इस मेथड इतना आसान है कि जो आप लोग अपने घर पर भी कर सकते हैं। जैसे मैंने 2 क्लॉथ पिन को, एक क्लॉथ पिन मैंने अपने हाथ में इस तरह से लगाया और दूसरे क्लॉथ पिन ऊपर से लगा दिया। अब मैं 2 रबर को क्या करती हूँ, 2 रबर अपने हाथ ये 2 लाइनों के बीच नीचे थोड़ा टाइट करके लगाती हूँ, फिर ऊपर भी तो टाइट करके लगाती हूँ। इस तरह से मैं 15 मिनट अपने हाथों में लगा कर छोड़ूंगी। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपकी जो फीवर है वो धीरे धीरे कम होते जाएगी। और साथ साथ आपको वेजिटेबल सूप लेना होगा और टमाटो सूप भी ले सकते हैं। इस तरह से आप कीजिए, आपको बहुत जल्दी आपको फीवर भी खत्म होगा और आप घर बैठे ही आप अपने आप को ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं। और दूसरे ट्रीटमेंट में बताने जा रही हूँ कफ कैसे हमारी बॉडी में आता है। हम लोग सिर्फ जानते हैं कि कफ हमारी बॉडी में आता है और गला और लंग्स में भारीपन हो जाता है और कफ हो जाता है, हो सकता है। लेकिन इसको ठीक वैसे ही हम लोग कैसे खत्म कर सकते हैं, आज मैं उसको बताना चाहती हूँ। जैसे हमारे बॉडी में UB 14, 15 और 16, 14, 15, 16 को आप देख रहे हैं। आप 14, 15, 16 में क्या है, आपको दबाव बनाना है। कुछ पल के लिए दबाव बनाना है, फिर नीचे जाना है, फिर उसके नीचे जाना है। इस तरह से 14, 15, 16 आप देखेंगे कि दबाव होगा तो कफ धीरे धीरे मेल्ट बनेगा, गिल्ला होकर कफ बाहर आ जाएगा। चाहे वो वॉमिटिंग के थ्रू आए या किसी भी तरह से हो, वो कफ बाहर निकल जाएगा और आप धीरे धीरे कफ के भी खत्म घर पे ही कर सकते हैं। ओके, थैंक यू।